सीढ़ियाँ चढ़ते ही सांस फूलने लग जाती है तो ये कमजोरी नहीं, अस्थमा की शुरुआत हो सकती है। अस्थमा एक क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिसीज है जिसमें सांस की नली में सूजन और सिकुड़न आ जाती है। इसके कारण हवा अंदर बाहर सही से नहीं जा पाती है और व्यक्ति को अचानक सांस फूलना, खांसी और घबराहट महसूस होती है। इसके ट्रीटमेंट के लिए कुछ मेडिसिन यूज की जाती है जैसे साल्बुटामोल, फॉर्मोट्रोल, बुडिनासोल और मोंटेलुकास्ट एंड नेबुलाइजर। और मेडिसिन के अलावा कुछ पॉइंट ध्यान रखें जैसे धूल मिट्टी से दूर रहे, स्मोकिंग कम करें और इनहेलर सही तरीके से यूज करें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। यह वीडियो सिर्फ जानकारी के लिए है। किसी भी मेडिसिन या ट्रीटमेंट की शुरुआत करने से पहले अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह जरूर लें।